गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद। आप सबका स्वागत करती हूँ मैं शशि द्विवेदी आपके अपने चैनल जिसका नाम है बायोसाइट्स। तो फ्लाइटलेस बर्ड में हम आज हमिंग बर्ड की बात करेंगे जिसका नाम है गुंजन पक्षी। दे आर नोन एज हमिंग बर्ड्स बिकॉज ऑफ द हमिंग साउंड क्रिएटेड बाय देयर बीटिंग विंग्स। हमिंग बर्ड्स आर नेटिव टू अमेरिका, फाउंड इन Cuba. Hummingbirds, known as sunbirds, the smallest bird found in Cuba, noted for long beaks, length 3 cm, weight 2 grams, which can fly backwards, famous for sucking nectar. Beaks of hummingbirds are thin and pointed, adopted for sucking nectar. तो इसका जो नाम पड़ा है वो भिनभिनाने की आवाज़ जो क्रिएट करता है उसकी वजह से है। एंड फैमिली इज़ ट्रोकिलिडी।